99% लोग नहीं जानते होंगे, अमृत सिर्फ एक फल ही नहीं है, बल्कि एक दिव्य आयुर्वेदिक औषधि भी है। जी हां, आधे पके अमरूद को बीच में से चीरकर उसमें सेंधा नमक मिलाकर 5 मिनट तक आग में हल्की आंच पर भून ले। अब इस अमरूद को आपको चबा चबा कर खाना है। ऐसा करने से चाहे कितनी भी पुरानी खांसी हो, इसके पहले दिन से ही खांसी में राहत मिलती है और साथ में ही आपके लिवर की सारी समस्या दूर होती है और भूख भी बढ़ती है।